हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम प्रदीप कुशवाहा है और मैं ग्लेस ट्रेड इंडिया प्राइवेट लिमिटेड में दोस्तों सीनियर डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। बात करूँ दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है दोस्तों गैरवेदा कफ एंड कोल्ड सिरप। दोस्तों बात करूँ, इसको मैंने खुद इस्तेमाल किया। अभी 2 दिन पहले मैं ट्रैवलिंग की वजह से दोस्तों काफ़ी अपने गले से परेशान था, क्योंकि मुझे खांसी हो गई थी और इसके साथ साथ गला बिल्कुल बंद हो चुका था, मैं बोल नहीं पा रहा था दोस्तों। इसके 1 से 2 बार इस्तेमाल से बहुत ही ज़्यादा मुझे रिलीफ मिला दोस्तों, मुझे खांसी में भी, और इसके साथ साथ मेरा गला खुला दोस्तों, मैं बोल पाया। और अभी मैं लगातार इसको 2 दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं आपके सामने रिज़ल्ट है, मैं बोल पा रहा हूँ और बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिला दोस्तों इसको यूज़ करने के बाद से। आज के समय में हर घर की ज़रूरत है दोस्तों, क्योंकि मौसम बदल रहा है और हर किसी को इन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है दोस्तों। तो आप भी इस्तेमाल करें और इसका फ़ायदा उठाएं दोस्तों। थैंक यू सो मच।